है व्हाट्स अप गाइस, तो आ चुका आपके लिए एक और नया वीडियो लेके, जो कि होगा एंड्रॉइड के बारे में। और मैं आज बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। और मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि कुछ थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा था, तो इसलिए वीडियो नहीं बना पाया। और मेरा आवाज़ भी थोड़ा अलग अलग लग रहा होगा क्योंकि मेरा थोड़ा सर्दी जुकाम हो रहा है, तो इसीलिए आवाज़ में चेंजेस आएगा, तो थोड़ा कंसिडर कर लेना, ठीक है। तो मैं आज आपको बताऊँगा कि इसके साउंड के प्रॉब्लम के बारे में, ठीक है। जो मैंने लास्ट 2 महीने पहले एक वीडियो बनाया था, वहाँ पे मैंने साउंड का प्रॉब्लम ठीक किया था, ठीक है। उसी के बारे में बताऊँगा। अभी तक मेरा कुछ प्रॉब्लम नहीं आया, तो आप देख सकते हैं। मैं दिखा रहा हूँ अभी स्टार्ट करके, ठीक है। तो अभी साउंड सुनिए। तो ठीक है, साउंड सुन लिया, ठीक है। अभी तक कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो क्या किया था मैंने उस टाइम सर्विस सेंटर में, क्या किया था तो आप भी वही करना, ठीक है। तो सॉरी, तो मैंने क्या किया था सर्विस सेंटर में, क्या बोला था, क्या किया था, कौन सी चीज़ का प्रॉब्लम है, वो सब दिखाऊंगा वीडियो में आज। ओके, आप वीडियो एंजॉय करिए, उसके बाद मिलते हैं, ठीक है। तो गाइस, मैंने भैया को बोल दिया है साउंड के प्रॉब्लम के बारे में। तो अभी भैया बोलेंगे क्या क्या असली मैटर क्या है इस चीज़ का, भैया खुल के बताएंगे। तो किसका प्रॉब्लम है ये, क्या चीज़ का प्रॉब्लम है, सब बताएंगे भैया, ठीक है। देखते रहिए। सो गाइस, साउंड के प्रॉब्लम के बारे में अभी भैया बताएंगे। तो क्या है प्रॉब्लम, कैसा है, किससे स्टार्ट होता है ये प्रॉब्लम, क्यों स्टार्ट होता है, और कैसे ठीक किया जाएगा ये प्रॉब्लम, तो भैया बोलेंगे अभी। तो गाइस, बहुत लोग बोलते हैं कि क्लच शू का प्रॉब्लम है ये, लेकिन ये क्लच शू का प्रॉब्लम नहीं है। सो गाइस, अभी भैया बता रहे हैं ये क्लच शू का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम किक पिनियन का प्रॉब्लम है। तो अच्छे से सुन लीजिए, किक पिनियन इसका नाम है, ये वाला है, इसका प्रॉब्लम है। इससे क्या होता है, ये फंस जाता है। ये अगर फंस जाए तो साउंड करने लगता है। उसके बाद जब आप किक स्टार्ट करके किक कर देते हैं तो ये छूट जाता है, तो फिर से नॉर्मल हो जाता है। यही प्रॉब्लम है इसका, ठीक है। ठीक है, ये साउंड का प्रॉब्लम यही है। और यहाँ पे अभी थोड़ा ग्रीस करना पड़ेगा, उसके बाद सॉल्व हो जाएगा। देखते हैं कुछ दिनों के बाद क्या होता है। अभी तो 1-2 दिन में पता नहीं चलता है ना ये, ठीक है। सो गाइस, पहले किक से स्टार्ट नहीं हो रहा था, तो अभी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। तो गाइस, देख लिया सर्विस सेंटर में कौन से चीज़ का प्रॉब्लम है, क्या ठीक करना है, आपको भी वही करना है, ठीक है। मैंने जो किया है आपको भी वही करना है। उसके बाद आपका साउंड का प्रॉब्लम टोटली एकदम फ्री हो जाएगा, मतलब साउंड प्रॉब्लम आएगा ही नहीं। मेरा 2 महीने ज़्यादा हो गया, 2 महीने से ज़्यादा हो गया शायद, अब तक साउंड का प्रॉब्लम नहीं आया। पहले क्या हुआ था, 1 हफ्ता या 1-1.5 हफ्ता के बाद एक साउंड आता करके, ऐसा एक साउंड आता था। तो उस चेंजेस के बाद, मतलब सर्विस के बाद, वो जो चीज़ है किक पिनियन, ठीक है, उसके बाद वो साफ करने के बाद या कुछ क्या है, उसने ग्रीस कर दिया, तो उसके बाद मेरा साउंड का प्रॉब्लम टोटली बंद हो चुका है। तो यही करना है। एंड अगेन सॉरी गाइस, आगे से रेगुलर वीडियो मिलते रहेगा, ठीक है। एंड ओके, टाटा बाय बाय, लव यू एंड बी सेफ फ्रॉम कोरोना एंड वंदे मातरम, बाय बाय।